वैसे तो आज की छुट्टी है मंडे की थर्सडे की, पर अब ये रिकॉल इतना अर्जेंट है कि यूज करना ही है। कल भी ऑफिस में नहीं थी, कल भी मैंने कॉल्स वगैरह किए, डाला वो कॉल्स भी नहीं आई और आज भी नहीं है, तो इसलिए थोड़ा सा ना वो लग रहा है कि कैसे यूज करें इसको। नहीं वो तो ऑनलाइन और फिर आईपीसी में नोटिफाई करें नहीं कहीं लास्ट टाइम तो किया था मैंने, बाकी करा दी है।